بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، کل ہم نے قضاء حاجت کے مختلف آداب سنے، ان آداب کے تذکرے میں دو اہم ادب چھوٹ گئے یا جن کا تذکرہ نہیں ہو سکا، حالانکہ وہ مشہور ہیں، سب کے پاس معروف ہیں، لیکن پھر بھی ان کا تذکرہ دوبارہ کر دینا مناسب ہے. ان میں سے پہلا ادب ہے پیشاب کے چھینٹوں سے پرہیز کرنا، بچنا. یعنی آدمی قضاء حاجت کرنے کے لیے جائے تو اس کے چھینٹے اڑ کر آپ کی طرف آئیں، آپ کے لباس پر، آپ کے جسم پر، اس سے پرہیز کرنا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مشہور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابن عباس روایت فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو قبروں کے پاس سے گزرے تو آپ نے کہا کہ ان دونوں قبروں میں لوگوں کو عذاب دیا جا رہا ہے، اور پھر اس کے بعد ان میں سے ایک قبر والے کے بارے میں آپ نے یہ فرمایا، کان لا یستنزہ من بولہ، وہ اپنے پیشاب کے چھینٹوں سے بچتا نہیں تھا. کل یہی حدیث میں نے آپ کو بتائی ایک اور مسئلے میں، وہ ہے پردہ کرنے، کان لا یستتر من بولہ. اس لیے کہ حدیث اس لفظ کے ساتھ لا یستنزہ، وہ پیشاب کے چھینٹوں سے بچتا نہیں تھا، اور لا یستتر، وہ پیشاب کے وقت پردہ نہیں کرتا تھا، یہ دونوں الفاظ حدیث میں آئے ہیں، اس لیے دونوں ہی مسئلوں کے لیے یہی واقعہ دلیل بنتا ہے. تو ایک ادب یہ ہے کہ پیشاب کے چھینٹوں سے آدمی کو بچنا چاہیے. اب یہاں کچھ جزئیات آتی ہیں. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ گھروں کے اندر جو چھوٹے بچے یا بچیاں ہوتی ہیں وہ لباس میں، اپنے کپڑوں میں پیشاب کر لیتے ہیں، چھوٹے بچے یا بچیاں ہیں، اس پہ تو کسی کا کوئی کنٹرول نہیں ہوتا. البتہ جو سرپرست مائیں ہیں، جو گھر کی خواتین ہیں، اور اگر ضرورت پڑے تو گھر کے جو مرد جو دیکھتے ہیں گھر کے اندر، ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ پہلی فرصت میں اس کو ہٹایا جائے، اس کو پاک صاف کیا جائے. اس کے طبی ناحیے سے بھی نقصانات ہیں، لیکن تربیت کے ناحیے سے بھی بچوں کو پہلے ہی سے یہ سکھانا چاہیے کہ یہ گندی چیز ہے، اس سے پاکی حاصل کرنا ہے. یہ بچوں کی تربیت میں ہونا چاہیے. ہمارے سماج میں بڑی کوتاہیاں، بچے اگر پیشاب کر لیں تو فوراً صفائی کرنے کا تصور ہمارے ذہن میں نہیں، بہت سارے جگہ پر، اور بہت سارے گھروں میں ایسا ہے کہ قضاء حاجت اگر کرے تو دھلا دیتے ہیں، لیکن پیشاب کرے تو بچے کو ویسے ہی چھوڑ دیتے ہیں. یہ تربیت میں کمی ہے بچوں کی. اور بعض گھروں کا مسئلہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچے جس کپڑے میں پیشاب کریں وہ کپڑا صحیح جگہ پہ نہیں رکھا جاتا، یا جس جگہ پیشاب کیا ہے فوراً پاک نہیں کیا جاتا. شکل کوئی بھی ہو، یہ جو بچوں کی ضرورت پوری ہو جانے کے بعد لاپرواہی برتنے کا جو مزاج ہے یہ غلط ہے. اس سے ملتا جلتا ایک اور مسئلہ بھی آتا ہے، وہ ہے بسا اوقات بعض عمر دراز لوگ ہوتے ہیں یا بیمار لوگ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ مسئلہ ہوتا ہے، اور ویسے ہی بہت چھوٹے بچے ہوتے ہیں کہ بار بار ان کی صفائی کے لیے کپڑا بدلا نہیں جا سکتا. بسا اوقات ان کو پتا بھی نہیں ہوتا کہ پیشاب نکل گیا ہے. تو ایسی جو صورت ہوتی جس میں پتا نہ چلے یا بار بار کرنے میں مشقت ہو، تو ویسی صورت میں اسلامی شریعت میں گنجائش نکلتی کہ آپ جس قدر زیادہ توجہ دے سکتے ہیں دے، اس کے بعد اگر کچھ رہ جاتا ہے ایسے عمر دراز لوگ، یا پھر یہ کہ بیمار یا بہت چھوٹے بچے جن کی آپ رعایت کرتے ہیں، لیکن بسا اوقات تھوڑی دیر کے لیے پیشاب نکلنے کے بعد کپڑوں ہی میں رہ جاتا ہے، پتہ نہیں چلتا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس اس پر آپ کی گرفت نہیں ہوگی. لیکن بے توجہی اور لاپرواہی اچھی چیز نہیں ہے، یہ بات ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے. دوسرا مسئلہ جو کل رہ گیا تھا وہ تھا قضاء حاجت کے لیے جاتے ہوئے اور آتے ہوئے، یعنی بیت الخلاء میں داخل ہوتے یا نکلتے وقت دعا پڑھنی چاہیے. دعا آپ کو یاد ہی ہوگی، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، داخل ہوتے وقت اور باہر نکلنے کے بعد غفرانک، یہ دو دعائیں یاد ہونی چاہیے، یہ پڑھی جانی چاہیے. یہ کل کے درس کا تکملہ تھا یا اس کی تکمیل تھی. آج جس نئے عنوان پر ہم لوگ گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ عنوان ہے بدن کی صفائی کے آداب.
हमारे और आपके जिस्म की सफाई के आदाब इस्लाम ने हमें क्या सिखाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो बड़ी हदीसें, बड़ी अहम हदीसें आई हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदन की सफाई से मुतालिक मुख्तलिफ मसाइल बयान फरमाए। एक रिवायत सही बुखारी और मुस्लिम की है जिसमें नबी अलैहिस्सलाम ने कहा खम्सुम मिनल फितरा, पांच बातें फितरत में से। और एक और रिवायत हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है, सही मुस्लिम के अंदर है, उसमें ये अल्फाज आए अशरुम मिनल फितरा, दस बातें दस काम ऐसे हैं जो फितरत के अंदर दाखिल हैं। अगर इन दस बातों को आप देखें तो इनमें के तकरीबन मामलात इंसान की जिस्मानी सफाई पाकी या बदन की पाकी सफाई से मुताल्लिक हिदायत हैं। हम लोग सहूलत के लिए ऐसे करते हैं कि ये जो दस बातें हैं इनमें से जो बदन से मुताल्लिक है उनको दो हिस्सों में मैंने बांट दिए। आज कुछ बातें आपके सामने रखूंगा, कल बाकी बातें आपके सामने आएंगी। तो जो बातें बदन की सफाई से मुताल्लिक हम और आपको मिलती हैं उनमें से सबसे पहला मसला है, इस्लामी शरीयत हम और आपको सिखाती है कि मुसलमान को अपने नाक और मुंह की सफाई का ख्याल रखना चाहिए। आप अपने मुंह को पाक रखें और आप अपनी नाक पाक रखें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो हदीस आई अशरु मिनल फितरा, दस बातें फितरत में से, क्या मतलब है फितरत में से? अहले इल्म ने लिखा कि अल्लाह ताला ने जो फितरत सलीमा पर पैदा किया उसमें यह चीज दाखिल है। अल्लाह ने फितरी तौर पर इंसान के अंदर यह बात रखी है कि वह अपने मुंह की सफाई, अपनी नाक की सफाई को पसंद करता है। यह जो दस बातें, दस की दस बातें उसकी फितरत में दाखिल हैं। अब अगर कोई इनकी पाबंदी नहीं करता है तो वह तरबियत के बिगाड़ की वजह से, सही तरबियत ना मिलने की वजह से या गलत माहौल की वजह से उसने अपने आप को बदल लिया। वरना असल यही है कि बंदा इन दस बातों का ख्याल रखे। उनमें से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन कलिमात इरशाद फरमाए, अस्सिवाक वल मज़मज़ा वल इस्तिंशाक। अल मज़मज़ा का माना होता है कुल्ली करना, पानी लेकर थूकना, कुल्ली करना। और अल इस्तिंशाक का माना होता है नाक में पानी लेकर अंदर तक चढ़ाना। ऐसे आप नाक में पानी ले कि नाक में पानी अंदर तक जाए, यह जो हिस्सा खैशूम कहलाता है वहां तक पानी जो है जाना चाहिए। अहले इल्म ने लिखा है कि ये जो कुल्ली का मसला है और ये नाक में पानी चढ़ाने का मसला है, एक तो वजू में है, वजू में तो करना ही है, वजू में आदमी को करना ही है। वहीं आदमी को जब कभी जरूरत महसूस हो, बसा औकात आदमी वजू से है लेकिन फिर भी नाक आदमी की बह रही है, नाक के बहने से वजू नहीं टूटा लेकिन पाकी का तकाजा है कि आदमी सफाई करे। कई मरतबा ऐसा होता है कि आदमी वजू से है लेकिन किसी वजह से मुंह से बदबू आ रही, कोई चीज खाया है पिया है किसी वजह से, तो वहां पर भी आदमी को कुल्ली करते रहना चाहिए, अपनी नाक की सफाई का आदमी को ख्याल रखना चाहिए। तो ये जो बात है, पहली बात ये कि अलमज़मज़ा कुल्ली करना, और दूसरा ये कि आप नाक में पानी चढ़ाएं। बहुत सारे लोग नाक में पानी चढ़ाने के मामले में गलती करते हैं, हाथ में पानी लेकर नाक की नोक को लगाते हैं और समझते हैं कि हो गया पानी। नहीं, आपको पानी अंदर लेना है और लेने के लिए शुरू में जरा एहतियात के साथ नाक में अंदर खींचें, जब आदत हो जाएगी तो आप तेजी के साथ भी लेंगे तो आपकी नाक तक जाएगा, पानी अंदर नहीं उतरेगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू के वक्त में तो खास तौर पर हुक्म दिया वबालिग फिल इस्तिंशाक इल्ला अन तकूना साइमा, नाक में पानी लेने में मुबालगा करो यानी खूब अंदर तक पानी लेने की कोशिश करो, इल्ला कि रोजे की हालत में हो तो ऐसा ना करो, नाक में पानी लो लेकिन बहुत अंदर तक लेने की कोशिश मत करो, इसलिए कि बसा औकात नाक में से पानी हलक में उतर के अंदर जा सकता है। तो इस्लामी शरीयत की नजर में अपने मुंह को पाक रखने के सिलसिले में यह कुल्ली करना, नाक को पाक रखने के सिलसिले में नाक में पानी लेना, यानी मुंह और नाक की सफाई का ख्याल रखना, इस्लामी शरीयत ने इसका हुक्म दिया। अब अगर कोई आदमी पांच वक्त वजू करता है, कम से कम पांच मरतबा नमाज के लिए, तो पांच मरतबा मुंह धुलता ही है, कुल्ली करता ही है, लेकिन इससे हटकर भी जरूरत पड़े तो दोबारा चाहे आदमी वजू करे या वजू के बगैर कुल्ली करे और नाक में पानी ले, ये इस्लाम का सिखाया हुआ अदब है। और एक और मसला जो इसी से जुड़ा हुआ है मुंह की सफाई से, वो है मिसवाक का इस्तेमाल करना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसवाक की इस कदर ज्यादा तरगीब दिलाई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौला अन अशक अला उम्मती लअमरतुहुम बिस्सिवाक इंद कुल्ली वुदू,
अगर मुझे इस बात का डर ना होता कि मेरी उम्मत मशक्कत में मुबतला हो जाएगी तो मैं हर वजू के वक्त में मिसवाक करने को जरूरी करार दे देता। अब मिसवाक में दो बातें, एक तो मिसवाक सुन्नत है और दूसरा यह कि मिसवाक आपके दांतों की और आपकी मुंह की आपकी जबान की सफाई का जरिया है। सवाल यहां एक पैदा होता है कि अगर कोई आदमी मिसवाक के बजाय ब्रश करे तो कैसा है, तो कहा यह जाएगा कि मिसवाक के पीछे दो मकसद हैं, एक तो अल्लाह के नबी की सुन्नत है और साथ में मुंह की पाकी भी है। ब्रश करने से आप मुंह की पाकी का जो हिस्सा है उस हद तक तो आपने दीन के एक अदब को अपनाया, लेकिन मिसवाक अगर करते हैं तो पाकी वाले इस अदब के साथ एक मजीद सुन्नत की भी आप पाबंदी कर लेते हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर में मिसवाक की बड़ी अहमियत है जिसकी तफसील का यह मौका नहीं। मुख्तसरन ये कि अदब यह है कि आदमी को अपने नाक और मुंह की पाकी का ख्याल रखना चाहिए। अब सवाल यह है कि इस्लाम जब एक आम आदमी को खाने पीने वाला सीधे साधे इंसान को अपनी मुंह की पाकी का इतना हुक्म देता है तो हमारे अपने भाई या अगर ख्वातीन में भी कोई हैं जो मुख्तलिफ किस्म का गुटखा खाकर बीड़ी सिगरेट खाकर या जो है तंबाकू खाकर या किसी और जरिए से अपना मुंह खराब कर लेते हैं तो फिर इस्लामी शरीयत की नजर में कोई अच्छी चीज तो नहीं। अदब यह है कि आप अपने मुंह की पाकी का ख्याल रखें। बहुत सारे लोग कहते हैं गुटके में खुशबू आती है, आप यकीन करें कि गुटके की खुशबू पता नहीं किसको खुशबू लगती है, लेकिन जो आदमी आदी हो जाता है दूसरे लोगों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो जाते हैं। और बसा औकात लोग कहते हैं नहीं वाकई खुशबू है तो कम अज कम मंजर करी होता है, देखने वाले को अच्छा नहीं लगता, आपके दांत आपका मुंह बिगड़ा रहे देखने वालों को अच्छा नहीं लगता। ये सब लोगों के अपने बनाए हुए आदाब हैं। इस्लामी शरीयत ने जो अदब आपको सिखाया उसका आप ख्याल रखें। तो मुंह की सफाई इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया है। यह बदन से मुताल्लिक सफाई का पहला अदब है। दूसरा अदब इस्लाम ने हम और आपको सिखाया जिसका तज़किरा इस हदीस में आया है वह है तकलीमुल अज़फ़ार, अपने नाखून काटना, अपने नाखून काटना, हाथ के नाखून भी काटना और पैर के नाखून भी काटना। हमारे समाज में एक बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है, आप में भी हैं हो सकते हैं, जो हाथ के नाखून बड़े एहतमाम से काटते हैं, पैर के नाखून सालह साल तक नहीं कटते उनके। अब यह नहीं पता कि उनको यह नहीं मालूम है कि नाखून हाथ में भी होता है पैर में भी होता है, या उनको यह मसला नहीं मालूम कि हाथ के साथ पैर के नाखून भी काटना है, हाथ के नाखून भी काटना है पैर के नाखून भी काटना है। तकलीमुल अज़फ़ार, अल्लाह के नबी ने इसे फितरी आदतों में शुमार किया है। आदमी को नाखून काटने का एहतमाम करना चाहिए, नाखून काटने का आदमी को एहतमाम करना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अनस इब्न मालिक रदियल्लाहु तआला अन्हु ने जो बात नकल की उसमें यह भी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बताई है कि हमारे लिए ज्यादा से ज्यादा 40 दिन तक वक्त मुकर्रर किया है कि हम नाखून या बाल काटे बगैर छोड़ सकते हैं। 40 दिन से ज्यादा नाखून या बाल काटे बगैर छोड़ना यह जायज नहीं है। बाज़ अहले इल्म का हराम है, हराम है का मतलब यह कि 40 दिन के बाद आदमी गुनहगार होना शुरू हो जाता है, और बाज़ अहले इल्म का हराम तो नहीं लेकिन मकरूह है। और मकरूह होने का मतलब यह कि इस्लामी शरीयत की नजर में ऐसा रहने वाला नापसंदीदा, यह नापसंदीदा आदत है कि आदमी 40 दिन से ज्यादा अपने नाखून छोड़े। तो अपने हाथ के नाखून और अपने पैर के नाखून दोनों काटें, ये इस्लामी शरीयत का अदब है। कुछ लोग बड़ी अजीब, ये मर्दों के लिए भी औरतों के लिए भी, याद रखें, इसलिए कि नए जमाने में फैशन है औरतों के पास लंबे लंबे नाखून छोड़ना, वो फैशन समझती, और नेल पॉलिश लगाना उसे फैशन के बाब में समझते नहीं। याद रखें यह हुक्म मर्द औरत सबके लिए, नाखून 40 दिन से ज्यादा आप छोड़ नहीं सकते, या तो हराम है जिस पर आपको गुनाह होगा, या कम से कम नापसंदीदा एक मुसलमान का तरीका नहीं है। और कुछ लोग मर्द भी बसा औकात ताज्जुब होता है औरतें भी एक नाखून छोड़ लेते हैं एक उंगली का, नहीं ये सब चीजें इस्लामी शरीयत की नहीं इस्लामी आदाब के खिलाफ हैं ये सारी चीजें। ज्यादा से ज्यादा 40 दिन, अहले इल्म ने लिखा 40 दिन का मतलब यह नहीं है कि 40 दिन ही में काटना चाहिए, वो तो ज्यादा है। अगर कोई आदमी हर जुमा काट लेता है हफ्ते में एक आध बार, कोई भी दिन आदमी अगर आपने नाखून काट लेता है तो यह ज्यादा बेहतर है। हाथ के नाखून अपने पैर के नाखून दोनों जो है आदमी को काटने का एहतमाम करना चाहिए। अब यहां एक मसला आता है, क्या नाखून काटने का कोई मसनून तरीका है, क्या कौन सा नाखून पहले काटना चाहिए? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस जरूर आई है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर काम दाहिनी तरफ से सीधे तरफ से करना पसंद था। इस बुनियाद पर यह जरूर कहा जाएगा कि दाहिने हाथ के नाखून पहले काटें,
दाहिने पैर के, राइट हैंड राइट लेग, आपका पैर जो है सीधा हाथ सीधे पैर, पहले आप उसके काटें फिर अपने बाएं हाथ के काटें, इसका सबूत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से मिलता है। अलबत्ता बाज अहले इल्म ने नकल किया है कि आदमी को सबसे पहले सीधे हाथ की ये जो उंगली जिसे शहादत की उंगली या मुसब्बिहा कहते हैं, इससे का ये काटना चाहिए, फिर दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी, फिर नाखून, और उसके बाद बाएं हाथ से शुरू करना चाहिए, यहां से यानी आखिरी छोटी उंगली, फिर उसके बाद ही। ये तरतीब कुछ उलमा ने जिक्र की, वही कुछ उलमा ने दूसरी तरतीब बयान की है। सही मसला यह है कि इनमें से किसी तरतीब की कोई दलील नहीं है, इसलिए बस इतनी सी बात है कि दाहिने हाथ या दाहिने पैर के पहले नाखून काटें आप, बाद में बाएं हाथ और बाएं पैर के काटें, लेकिन इससे ज्यादा की तफसील की पाबंदी है नहीं, आदमी जैसे चाहे काट सकता है, कोई हर्ज नहीं है। यह एक और मसला है जिसका नाखून के काटने से ताल्लुक रखता है। तीसरा मसला जो बदन की सफाई से मुताल्लिक है, जो इस हदीस में आया है, नबी अलैहिस्सलाम ने अशरु मिनल फितर कहकर जो बताया, गसलुल बराजिम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जोड़ों को धोने का खास तौर पे हुक्म दिया। जोड़ किसको कहते हैं? बराजिम अरबी जबान में कहते हैं ये जो आप देख रहे हैं उंगलियों के ऊपर जो हिस्से, हर जॉइंट के पास, हर जोड़ के पास आपको पता है गोश्त का हिस्सा जो है एक तरह से लेयर बने होते हैं। अक्सर क्या होता है, मिट्टी, गंदगी, धूल वगैरह यहां जम जाती है। अहले इल्म ने लिखा है कि बराजिम इसको कहा जाता है, ये जो जॉइंट्स हैं, लेकिन इसकी तरह जिस्म में कहीं भी कोई ऐसा मुकाम है जहां पर कोई चीज जम सकती है, मैल जम सकता है, धूल जम सकती है, मिट्टी जम सकती है, कुछ भी जम सकती है, इसको धुलना भी फितरत में दाखिल है। अब आप एक इंसान की हैसियत से अपने पूरे जिस्म में देख लें कि जिस्म के अंदर वो कौन कौन से हिस्से हैं जहां पर धूल मिट्टी वगैरह जमा हो सकती है। असल तो यही है, बराजिम यही है, ये जो जॉइंट आप देख रहे हैं इनमें जो आप उंगली खोलते हैं तो आप गोश्त के हिस्से को या चमड़े के हिस्से को आप जो है मुड़ा हुआ देखते हैं, इसके बीच में जमने का इम्कान, लेकिन जिस्म के किसी भी हिस्से में अगर धूल मिट्टी मैल कुचैल जम सकता है उसको धोना भी फितरत में दाखिल है। इस्लाम ने हमें यह तक सिखाया, यह भी इस्लाम ने हम और आपको सिखाया कि हम और आप गसलुल बराजिम इसका भी ख्याल रखें। इसके बाद इस्लाम का सिखाया हुआ अगला अदब है, वो अदब है गुस्ल करना, नहाना, जिस्म के मैल कुचैल को दूर करने के लिए नहाना। ये जो गुस्ल किया जाता है ये अगला अदब है जिस्म की पाकी से मुतालिक जो इस्लाम ने हम और आपको सिखाया है। आप ये बात याद रखें, गुस्ल दो किस्म के होते हैं, ये गुस्ल जिसे हम गुस्ल तहारत कहते हैं और दूसरा गुस्ल जिसे हम गुस्ल नजाफत कहते हैं। गुस्ल तहारत का मतलब होता है किसी नापाकी की वजह से, नापाकी से मुराद जो बड़ी नापाकी होती है, बड़ी नापाकी जो होती है जो बालिग मर्द और बालिग औरत को होती है, तो बड़ी नापाकी से पाकी हासिल करने के लिए जो गुस्ल किया जाता है उसे कहते हैं गुस्ल तहारत। और दूसरा गुस्ल होता है जिसे गुस्ल नजाफत कहते हैं कि नापाकी बड़ी नापाकी तो नहीं लेकिन बदन में पसीना मैल कुचैल वगैरह दूर करने, इसको गुस्ल नजाफत कहते हैं। जहां तक गुस्ल तहारत का मसला है, इस्लामी शरीयत यह बताती है कि आदमी जैसे ही नापाकी में दाखिल हुआ, उस नापाकी के मरहले से निकला है, फौरन उसे गुस्ल कर लेना चाहिए। मर्द कब नापाक होता है? आपको पता है आदमी को इहतलाम हो, मर्द को जो है इहतलाम हो, या बेदारी की हालत में बड़ी नापाकी हो, शर्मगाह से अगर जो है मनी निकले तो इसकी वजह से आदमी नापाक होता है। या अगर मियां बीवी सोहबत करते हैं, मियां बीवी रात गुजारते हैं, तो अगर मियां बीवी बाकायदा मिल लेते हैं, सिर्फ जिस्म से जिस्म का मिलना नहीं बल्कि मियां बीवी का पूरी तरह मिलना, अगर मिल लेते हैं, चाहे इंजाल ना हो यानी आदमी पूरी तरह से फारिग ना हुआ हो लेकिन सिर्फ मिला है, तो भी जो है आदमी को गुस्ल कर लेना चाहिए। गुस्ल वाजिब, नापाकी होती है। औरत की नापाकी का मसला क्या है? औरत के साथ भी यही मसाइल हैं, ये दो मसले, मजीद उनके साथ और मसले आते हैं। उनकी माहाना जो मजबूरी का वक्त होता है, वो जो पीरियड उनका खत्म होता है तब, और एक निफास का मसला होता है वलादत के बाद जब वो नापाकी के मरहले से निकलकर पाक होती हैं। आमतौर पर हमारे समाज में मशहूर है 40 दिन, नहीं जरूरी नहीं 40 दिन, कुछ औरतें एक हफ्ते में पाक हो जाती हैं, कुछ औरतें 15-20 दिन में हो जाती हैं, अगर ना हो तो ज्यादा से ज्यादा 40 दिन है, 40 दिन के बाद वो सिलसिला अगर पानी वगैरह निकलने का जारी है तब भी वो पाक मानी जाएगी।
तो बड़ी नापाकी की ये सूरतें, मर्दों के लिए दो सूरतें, औरतों के लिए दो के साथ मजीद दो सूरतें चार, इनमें से जैसे ही आप फारिग होंगे आपके लिए बेहतर है कि जितना जल्दी हो आप गुस्ल कर लें। माह रमजान में इस्लामी शरीयत का ये अदब माई आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु तआला ने सिखलाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा होता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात गुजारे होते, यानी बीवी के साथ रात गुजारे होते, नापाकी होती, उसी हालत में सहरी कर लेते, लेकिन उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल करके नमाज पढ़ाते थे। तो आप सुबह सादिक अगर तुलू हो जाए उसी हालत में तो आपका रोजा सही है, लेकिन उसके बाद आपको गुस्ल करके नमाज वहीं पढ़नी चाहिए, नमाज फजर बा जमात आपको पढ़नी चाहिए। अभी पिछले दिनों सवाल भी हमारे पास आते रहते हैं, एक साहब ने सवाल किया कि नापाकी हो जाने के बाद घर वालों में जॉइंट फैमिली है, शर्म की वजह से वो गुस्ल नहीं करते हैं और नमाज फजर नहीं पढ़ते, नमाज जोहर के बाद गुस्ल करके पढ़ते, नहीं ये हया नहीं, इस्लामी शरीयत की नजर में इसे हया नहीं कहते, ये हया नहीं, ये शर्म नहीं है इस्लाम की नजर में। इस्लाम की नजर में हया वो है जो आपको किसी बुरे काम से, गलत काम से रोके, सही चीज से रोकने वाली चीज को हया नहीं कहते। आदमी को इसमें शर्माना नहीं चाहिए, आदमी को अपने गुस्ल का एहतमाम कर लेना चाहिए। तो गुस्ल का पहली किस्म है गुस्ल तहारत, और दूसरा गुस्ल है गुस्ल नजाफत। गुस्ल नजाफत क्या है? पाकी के लिए, जिस्मानी पाकी के लिए आदमी गुस्ल करता है। अब इस गुस्ल के सिलसिले में इस्लामी शरीयत ने यह बात बयान की है, नबी अलैहिस्सलाम से एक हदीस आई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुस्लु यौमिल जुमुअति वाजिबुन अला कुल्ली मुहतलिम, हर बालिग मर्द और औरत पर जुमा के दिन का गुस्ल वाजिब है। अब लफ्ज़ वाजिब का अहले इल्म के पास दो मफहूम है। बाज़ अहले इल्म ने कहा कि वाजिब का मतलब शरई तौर पे वाजिब है कि अगर उस दिन गुस्ल ना करे तो गुनहगार है इंसान, लेकिन वही बाज़ अहले इल्म ने कहा वाजिब का लुगवी माना मुराद है, यानी ताकीदी तौर पर, ताकीद के साथ तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है कि जुमा के दिन तुम्हें गुस्ल करना चाहिए। अहले इल्म ने लिखा यह कम से कम है, यानी कम से कम जुमा के दिन आदमी को गुस्ल करना चाहिए, वरना आदमी को कोशिश करनी चाहिए कि अपने जिस्म को पाक रखने के लिए जितने गुस्ल की जरूरत है उतनी मर्तबा वो गुस्ल करे। रोजाना अगर कर सकता है, हजरत उस्मान इब्ने अफ़ान रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी, वो रोजाना गुस्ल किया करते। हां ये बात जरूर है कि इस्लाम में ये नापसंदीदा है कि गुस्ल के नाम पे आदमी खूब पानी जाया करे, ये नापसंदीदा है। जितनी जरूरत है जरूरत भर पानी इस्तेमाल करे, लेकिन गुस्ल आदमी करे इस्लामी शरीयत की नजर में सिखाया हुआ यह बड़ा ही अहम अदब है जिसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। और आखिरी अदब जो आज के दर्स में मैं जिक्र करना चाहता हूं जिसका ताल्लुक जिस्म की सफाई या जिस्म की पाकी सफाई से मुताल्लिक है, वह खुशबू का इस्तेमाल करना। खुशबू इत्र भी हो सकता है, ऊद भी हो सकता है, या बुखार जिसे कहते हैं यानी जिसका धुआं लिया जाता है वो भी हो सकता है, लेकिन किसी ना किसी किस्म की खुशबू का इस्तेमाल करना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में, खुशबू के सिलसिले में बड़ी तफसील आई है, मैं मुख्तसर सिर्फ एक दो बातें जिक्र कर दूं। पहली बात तो यह कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने में अल्लाह ताला ने खुशबू रखी थी, पसीने में खुशबू रखी थी, और उसकी खुशबू की मिसाल सहाबा देते थे, कहते थे मुश्क की खुशबू से ज्यादा खुशबूदार अल्लाह के नबी का पसीना था। हत्ता के बाद सहाबियात अल्लाह के नबी के पसीने को उठाकर जमा कर लेती थी। सोए हुए थे अल्लाह के नबी, जिस पर सोए हुए थे वो चमड़े का बिस्तर था, तो पसीना निकला हुआ चमड़े पे तो जज्ब नहीं होता है, वो उसको उंगली से पोंछकर अपनी एक शीशी में, छोटी सी बोतल में जमा कर रही थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ये क्या कर रही हो? कहा अल्लाह के नबी हम अपनी खुशबू में इसे मिलाना चाहती। अल्लाह के नबी को जो है खुद उनका पसीना इतना खुशबूदार था, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशबू बे इंतहा पसंद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात कही, तुम्हारी दुनिया में से जो चीजें मुझे बहुत ज्यादा पसंदीदा बनाई गई, कई चीजें गिनाई, तो उनमें से एक अल्लाह के नबी ने कहा खुशबू मुझे जो है बहुत ज्यादा पसंदीदा है। और हजरत आयशा फरमाती हैं कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एहराम पहनने से, एहराम बांधने से पहले भी खुशबू लगाती थी और एहराम के बाद भी लगाती थी। आप सोचते होंगे कि खुशबू का तज़किरा हो रहा है, मसाइल बदन की सफाई के चल रहे हैं, खुशबू तो कपड़ों पे इस्तेमाल की जाती है, ये तो कपड़ों के अहकाम में इसका जिक्र आना चाहिए। नहीं, आप ये बात याद रखें, खुशबू के इस्तेमाल का तरीका है कि खुशबू जिस्म पर भी इस्तेमाल की जाती है, खुशबू कपड़ों पर भी इस्तेमाल की जाती है। हाँ, हमारे यहां हिंदुस्तान के अंदर आम तौर पे खुशबू सिर्फ कपड़ों पे इस्तेमाल करने का तसव्वुर है, अरबों के यहां, अरबों में
खुशबू ज्यादातर बदन पे इस्तेमाल की जाती थी, कपड़ों पे कम इस्तेमाल होती थी खुशबू। तो आप ये बात याद रखें, दोनों जगह पे खुशबू का इस्तेमाल हो सकता है, तो आदमी को अपने बदन में खुशबू का इस्तेमाल करना चाहिए। अब यहां कुछ बातें देखें। अब अल्लाह के नबी का पसीना खुशबूदार होकर अगर आप खुशबू का इतना इस्तेमाल करते हैं, हमारे और आपके पसीने की अगर बदबू हमें मालूम है तो हमें कितना एहतमाम करना चाहिए खुशबू का, एक बात। दूसरी बात जो बताना चाहता हूं, मर्दों के लिए जिस तरह खुशबू का इस्तेमाल पसंदीदा है, औरतों के लिए भी खुशबू का इस्तेमाल बड़ा पसंदीदा है। औरतों को भी खुशबू इस्तेमाल करनी चाहिए। इस्लामी शरीयत की नजर में ये जो पाकी सफाई के आदाब है, इनमें मर्द और औरत दोनों शरीक हैं। हां, औरत को अलबत्ता कुछ बातों की ताकीद की गई है। उनमें से क्या है, औरत खुशबू लगाकर घर से बाहर ऐसे मुकाम पे ना निकले जहां उसे मर्दों में से गुजरने की नौबत आती हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में औरतें मस्जिद को आती थीं, और मस्जिद में आज जैसे हमारे अलग अलग हिस्से बने वैसा नहीं था, एक ही मस्जिद के अंदर आगे मर्द पीछे औरतें होती थी। अब मर्द अगर पीछे से आए या औरतें गुजरे, उनकी खुशबू अगर मर्दों तक पहुंचे तो यह फितने का बाइस बनती थी। इसलिए मुतअद्दिद अहादीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को खुशबू लगाकर मस्जिद आने से मना किया, हत्ता कि एक हदीस में यह तक कहा कि जो औरत इस मकसद से निकले कि मेरी खुशबू मर्दों तक पहुंचे, अल्लाह के नबी ने उसे जानिया तक कहा अल्लाह के नबी ने। तो औरतों को यह हुक्म है कि जब वो बाहर निकले ऐसे मुकाम पे जहां मर्दों का जमघटा हो, मर्दों के दरमियान से जाना हो, वहां वो खुशबू इस्तेमाल ना करे, लेकिन उसके अलावा औरत को खुशबू इस्तेमाल करनी चाहिए, इसका ख्याल रखना चाहिए। हत्ता कि शेख इब्ने बाज़ रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि क्या कोई औरत किसी शादी ब्याह में जा रही, किसी मजलिस में जा रही है, वहां खुशबू लगाकर जा सकती है क्या? उन्होंने कहा अगर रास्ते में मर्दों के दरमियान से गुजरना नहीं है और जिस जगह जा रही वो सिर्फ औरतों की मजलिस है, तो औरत लगा के मजलिस में भी जा सकती है। लेकिन इसमें यही मसला है कि मर्दों के पास से औरत का गुजर ना होने पाए, इसका ख्याल रखना चाहिए। और आखिरी मसला इस सिलसिले में जिक्र कर दो, खुशबू ही के सिलसिले में एक बात बहुत मशहूर है कि खुशबू रोजे की हालत में सूंघना नहीं चाहिए, ऐसा लोगों के दरमियान मशहूर है। बहुत सारे लोग कहते हैं रोजा टूट जाता है और बहुत सारे लोग कहते हैं रोजा मकरूह हो जाता है, लेकिन सही मसला यह है कि रोजे की हालत में खुशबू का इस्तेमाल दुरुस्त है, रोजे का की हालत में खुशबू का इस्तेमाल दुरुस्त है। अलबत्ता बाज़ फुकहा ने एक मसला यह जिक्र किया है कि कुछ खुशबुएं ऐसी होती हैं कि उनका कुछ हिस्सा जाके दिमाग में जम जाता है, यानी वो खुशबू सिर्फ खुशबू नहीं होती, कुछ चीजें उसकी जाकर जिर्म की शक्ल में जम जाती हैं। अगर वो खुशबू है तो आदमी परहेज करे, वरना आम जो खुशबू इस्तेमाल की, जो सिर्फ खुशबू जिसके अंदर वो अच्छी आती है, उसके इस्तेमाल में कोई हरज नहीं, उससे रोजा मकरूह भी नहीं होता और उससे रोजा टूटता भी नहीं है। तो ये कुछ अहकाम हैं जिनका ताल्लुक इंसान की बदन की सफाई से मुताल्लिक। तो इस्लामी शरीयत के इन आदाब को सीखकर इंसान को अपने बदन को पाको साफ रखने की कोशिश करनी चाहिए। आज हम अपने दर्स को इतनी बातों पे रोक लेते हैं, इंशाअल्लाह कल कुछ बड़े अहम मसाइल हैं जो बदन की सफाई से मुताल्लिक हैं, उसमें हम इंशाअल्लाह बाकी तफसीलात आपके सामने जिक्र करेंगे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आपको इन आदाब को सीखकर इनका लिहाज रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।